तो फ्रेंड्स आज बात हम करेंगे गाड़ी मिसिंग के ऊपर, क्यों गाड़ी में मिसिंग होती है। और वीडियो को आखिरी तक देखें, लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो को स्किप ना करें पूरी जानकारी के लिए। आज मैं फिर से एक बार और आया हूँ मिसिंग की वीडियो लेके। गाड़ी मिस फायर, ये देखिए, ये है मिसिंग। आपको दिख रहा होगा वाइब्रेशन गाड़ी में, ये है मिसिंग। और मिसिंग और कैसे पता लगती है मिसिंग, ये देखिए, मैं एक्सीलेटर दूंगा हल्के से, ये देखिए, ये है मिसिंग। तो आपको कैसे ढूंढनी है मिसिंग, देखिए मिसिंग के लिए सबसे पहले आप इंजेक्टर और स्पार्क प्लग की कॉइल हैं, इनको चेक कीजिए। मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए फ्रेंड्स, मैं आपको दिखाता हूँ। ये मैंने बोल्ट ढीला कर रखा है। ये फिल्टर उतारूंगा पहले। ये फिल्टर उतारने से पहले ये एक्सीलेटर केबल हटा देना है, ये डिस्क हटा देना है। इनको हटाने के बाद में एयर फिल्टर को हटाना है, क्योंकि इंजेक्टर की केबल और स्पार्क प्लग की केबल इसी के नीचे मिलेंगी आपको। ये देखिए मेरा कपलर निकला हुआ है। अगर मैंने तो ये आपको दिखाने के लिए कपलर निकाला है। मान लीजिए यहाँ से तार टूट जाता है या फिर इंजेक्टर जाम हो जाता है, यानी कि इंजेक्टर का स्प्रे सही नहीं आता है या बिल्कुल चोक हो जाता है, तब भी ये मिसिंग आएगी आपकी। ये देखिए, लगाते ही सही हो गई बिल्कुल। देखिए आ गया स्मूथ। देखिए एक और दिखाता हूँ मैं आपको। मैं आपके सामने प्लग का कॉइल निकालता हूँ, मिसिंग आएगी। ये देखिए मिसिंग। ऐसे इसका भी तार टूटा हो सकता है, ये कुछ भी हो सकता है। ये स्पार्क प्लग आपका काम नहीं करेगा या कॉइल में करंट नहीं आएगा, तब भी होगा, तब भी ये मिसिंग दिखाएगा। और सीएनजी गाड़ी में अक्सर कर मिसिंग आती है। मिसिंग क्यों आती है? स्पार्क प्लग के गैप की वजह से भी आती है। स्पार्क प्लग कॉइल काम करना छोड़ देता है, और जो उसकी वायरिंग होती है, वायरिंग में भी कहीं कहीं परेशानी आ जाती है। तो वायरिंग भी एक बड़ा फॉल्ट होता है गाड़ी में मिसिंग का। मान लीजिए इसकी वायरिंग में कोई दिक्कत आ रही है, जहाँ से लाइन आ रही है, यहाँ से कहीं कट लग रहा है, इस इंजेक्टर ने काम करना छोड़ दिया, क्यों? करंट नहीं आ रहा है, इसमें पल्स नहीं आ रहा है, इसकी वजह से भी मिसिंग आ सकती है। मान लीजिए कोई भी इंजेक्टर या आपका कोई भी स्पार्क प्लग काम नहीं कर रहा है, और काम ना करने की वजह से आपकी गाड़ी मिसिंग दिखा रही है, तो भी ये परेशानी बनती है। आप चाहे तो एक चीज़ और भी देख सकते हैं, कैसे चेक करनी है मिसिंग। अभी गाड़ी बिल्कुल ओके है मेरी, मिसिंग आ रही है तो आपको सारे से पहले तो कॉइल निकाल के देख लेनी है। कॉइल निकाल के देख के स्पार्क प्लग के गैप सही करने हैं। गैप अगर गड़बड़ हैं तो उनसे भी मिसिंग आती है, ठीक है। फिर बात आती है आपकी मिसिंग और क्यों आती है। मिसिंग आपकी आती है, इंजेक्टर हुई गए आपकी, ये वाला जो बोल्ट है, इस वाले बोल्ट को जो है सही सेट नहीं हो, ये जो है आपका रेस को, एक्सीलेटर को सेट करने का होता है। और मिसिंग किस तरीके से आती है, और तगड़ी मिसिंग दिखाता हूँ आपको कैसे आती है। ये देखिए, प्लग की मैंने एक कॉइल निकाल दी, एक मैंने ये इंजेक्टर का तार निकाल दिया। ये देखिए मिसिंग कितनी तगड़ी मिसिंग है गाड़ी में। ये देखिए, एक ये लगाया मैंने वापस से, एक मैंने वापस से ये लगा दिया। अब मान लीजिए ये सब कुछ ठीक है, मेरा इंजेक्टर पेट्रोल दे रहा है, इंजेक्टर अपना काम कर रहा है, ये भी ठीक है बिल्कुल, और आइडल पे इंजन ऐसे धड़धड़ाता है, तो समझ लीजिए आपके हेड में प्रॉब्लम है पक्का। आपके हेड के बाल जा चुके हैं, उनको आपको सही करवाना रहेगा, हेड को आपका काम करवाना रहेगा, ठीक है। ये मिसिंग होती है, बाकी ज़्यादा कुछ नहीं होता है, बस आपको यहीं से पकड़ना होता है। सबसे पहले आप इन चीज़ों को पकड़िए, ये कॉइलों को देखिए, इंजेक्टरों को देखिए, और कोई चीज़ आपको लगती है कि भाई काम नहीं कर रही है सही तरीके से, आप इनको भी चेक कर लीजिए। सबको चेक करने के बाद में आपको लगता है कि सब सही काम कर रहा है और कोई चीज़ में गड़बड़ है, तो फ्यूज बॉक्स भी आप देख सकते हो, और कहीं से नहीं मिलता है तो आपका फिर हेड है। तो ठीक है फ्रेंड्स, अगली वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए बने रहिए।